Hey kids, very good morning to all. Welcome to Shivaji Group of Institution, Les Vagya Preschool Online Classes. Kids, today's date is 26th November 2020 and day is Thursday. Hey kids, welcome to English Recitation Class. Kids, take out your fun with rhyme book and open the page number 10. Page number 10. Today we are going to recite an English rhyme, Buddy Buddy. Kids, you have to repeat after me, you know very well. So kids, let's start. Buddy, buddy on the tree. Repeat after me, kids. Buddy, buddy on the tree. Come and sing a song to me. Repeat after me. Buddy, buddy on the tree. Come and sing a song to me. Sing it loud and sing it long. Sing it loud and sing it long. Sing to me a pretty song. Sing to me a pretty song. Let's repeat one more time, kids. Buddy, buddy on the tree. Come and sing a song to me. Sing it loud and sing it long. Sing to me a pretty song. Sing to me a pretty song. Kids, learn it and revise it many times so that you can learn it well. Thank you. Hey kids, this is your English oral class. And today we are going to learn phonetics K to T. Aaj hum kya padhenge? Phonetics K to T. In our last class, we have learned phonetic A to J. Let's start, kids. Mr. K, kya sound karte hain kids? Mr. K says ka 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 kite. Mr. K says ka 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 kite. Mr. L says la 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 lion. Mr. L says la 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 lion. Mr. M says mama mama monkey. Mr. M says mama mama monkey. Mr. N says na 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 nest. Mr. N says na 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 nest. Mr. O says, O, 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 orange. Mr. O says, O, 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 orange. Let's revise. Mr. K says, ka, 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 kite. Mr. L says, la, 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 lion. Mr. M says, mama, mama, monkey. Mr. N says, na, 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 nest. And Mr. O says, O, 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 orange. Now, Mr. P says, Mr. P says, pa pa pa, parrot. Mr. P says, pa pa pa, parrot. Mr. Q says, qua qua qua, queen. Mr. Q says, qua qua qua, queen. Mr. R says, ra ra ra, rabbit. Mr. R says, ra ra ra, rabbit. Mr. S says, sa sa sa, sun. Mr. S says, sa sa sa, sin. Mr. T says, ta ta ta, tiger. Mr. T says, ta ta ta, tiger. Let's revise one more time. Mr. P says, pa pa pa, parrot. Mr. Q says, qua qua qua, queen. Mr. R says, ra ra ra, rabbit. Mr. S says, sa sa sa, sun. Mr. T says, ta ta ta, tiger. Yes? Learn it well. Thank you. Hey kids, welcome to your next class and that is English written. Kids, take out English notebook and open the page where I have done the setting of 26th November 2020 and day is Thursday. Kids, today we are going to draw the formation of P. P says pin. Aaj hum kiska formation karenge? P ka. Aur P says kya hota bachcho? Which object is this? Ye kiska object, ye kis cheez ka picture hai? P says pin. Ye kya hai? P says pin. So kids, let's start. First of all, we have to read the statement carefully. One man standing उल्टा C. हमें क्या करना है? एक standing man बनाना है. And then we have to draw make C उल्टा C. ये क्या करना है? हम C ऐसे बनाते हैं ना बच्चों. अभी हमें क्या करना है? ऐसे C बनाना है. Standing man है. तो इस तरह से हमारा P का formation हो जाएगा. So let's start, kids. And you know very well that we have to tell the upper and bottom line both carefully. One man standing, make ulta
सी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग उल्टा सी मेक पी. अगेन वन मैन स्टैंडिंग उल्टा सी पी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग उल्टा सी मेक पी. वन मैन स्टैंडिंग उल्टा सी पी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी. अगेन वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी. पी सेज पेन. वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी पी. पी सेज पेन. एंड लास्ट वन मैन स्टैंडिंग मेक उल्टा सी मेक पी. पी सेज पेन. किड्स रिकॉग्नाइज दिस ऑब्जेक्ट केयरफुली एंड यू हैव टू कलर दिस ऑब्जेक्ट. ओके सो नाउ हैव डन माय वर्क. नाउ इट्स योर टर्न. प्रैक्टिस इट वेल. थैंक यू. Hey kids, welcome to Hindi recitation class. Kids, check out your fun with rhyme book and open the page number 32. बच्चों आज हम पेज नंबर 32 में एक राइम पढ़ेंगे और राइम का नाम क्या है? पतंग. So kids, let's start. रंग बिरंगी उड़ी पतंग. Kids, repeat one more time. Repeat after me. रंग बिरंगी उड़ी पतंग खूब जमाती अपना रंग. रंग बिरंगी उड़ी पतंग खूब जमाती अपना रंग. आसमान से बातें करती. आसमान से बातें करती देख सभी रह जाते दंग. देख सभी रह जाते दंग. रंग बिरंगी उड़ी पतंग. लेट्स रिपीट वन मोर टाइम. रंग बिरंगी उड़ी पतंग खूब जमाती अपना रंग. आसमान से बातें करती देख सभी रह जाते दंग. सो किड्स आई होप यू हैव एंजॉयड दिस राइम. लर्न इट. लर्न दिस राइम वेल. थैंक यू. किड्स लेट्स स्टार्ट अवर हिंदी ओरल क्लास. किड्स एज यू नो दैट वी हैव ऑलरेडी लर्न स्वर आ से आ. सो टुडे वी विल लर्न व्यंजन क से य. हमने अपनी लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था बच्चों? आ से आहा पढ़ा था. और आज हम क्या पढ़ेंगे? क से य तक पढ़ेंगे. ओके लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले हम क से स्टार्ट करते हैं. ठीक है बच्चों आप हमारे बाद बोलेंगे. ओके रिपीट आफ्टर मी. स्टार्ट किड्स. क से कबूतर. क से कबूतर. ख से खरगोश. बच्चों आपको अक्षर भी साथ में पहचानते जाना है इसलिए जैसे हम फिंगर रख के इस पे पढ़ रहे हैं ऐसे ही आप भी पढ़िएगा. ओके ग से कबूतर. ख से खरगोश. ग से गमला. क से कबूतर. ख से खरगोश. ग से गमला. घ से घड़ी. घ से घड़ी. अंगा माने कुछ नहीं. फिर से रिवाइज करिए. क से कबूतर. ख से खरगोश. ग से गमला. घ से घड़ी. अंगा माने कुछ नहीं. अब आते हैं च पर. च से चम्मच. च से चम्मच. छ से छाता. च से चम्मच. छ से छाता. ज से जहाज. ज से जहाज. च से चम्मच. छ से छाता. ज से जहाज. ज से झंडा. ज से झंडा. यहाँ माने कुछ नहीं. फिर से पढ़िए बच्चों. ज से चम्मच. छ से छाता. ज से जहाज. ज से झंडा. यहाँ माने कुछ नहीं. अब नेक्स्ट पढ़ते हैं. ट से टमाटर. ट से टमाटर. ठ से ठठेरा. ड से डमरू. ट से टमाटर. ठ से ठठेरा. ड से डमरू. ढ से ढक्कन. ढ से ढक्कन. आना माने कुछ नहीं. आना माने कुछ नहीं. बच्चों हम आपसे बीच में भी अक्षर पूछ सकते हैं कि बताइए बच्चों ये कौन सा अक्षर है तो आपको बताना पड़ेगा इसलिए आप अभी सारे अक्षर अच्छे से पहचानिएगा. अब आते हैं त से. त पर. त से तरबूज. त से तरबूज. थ से थर्मस. थ से थर्मस. द से दवात. द से
दबा हाथ. नेक्स्ट ध से धनुष, ध से धनुष. न से नल, न से नल. त से तरबूज, थ से थर्मस. द से दवा, थ से धनुष. न से नल. अब आते हैं प पर. प से पतंग, प से पतंग. प से फल, फ से फल. ब से बकरी, ब से बकरी. भ से भालू, भ से भालू. म से मछली, म से मछली. प से पतंग, प से फल. ब से बकरी, भ से भालू, म से मछली. अब आते हैं य से. य पर. य से यज्ञ, य से यज्ञ. र से रथ, य से यज्ञ. र से रथ. ल से लट्टू, ल से लट्टू. व से वक, य से यज्ञ. र से रथ. ल से लट्टू. व से वक. श से शलजम. अब आते हैं हम श से षटकोण वाली लाइन पर. श से षटकोण. स से सपेरा. स ह से हल. श से षटकोण, स से सपेरा. ह से हल. छ से क्षत्रिय. छ से क्षत्रिय. त्र से त्रिशूल. त्र से त्रिशूल. ज्ञ से ज्ञानी. ज्ञ से ज्ञानी. श से षटकोण, स से सपेरा. ह से हल. छ से क्षत्रिय. त्र से त्रिशूल. ज्ञ से ज्ञानी. खत्म कहानी. बच्चों आइए अब हम इसे तेजी से रिपीट करते हैं. लेट्स रिवाइज किड्स. क से कबूतर, ख से खरगोश. ग से गमला, घ से घर. अंग माने कुछ नहीं. च से चम्मच, छ से छाता. ज से जहाज, झ से झंडा. ई माने कुछ नहीं. ट से टमाटर, ठ से ठठेरा. ड से डमरू, ढ से ढक्कन. अण माने कुछ नहीं. त से तरबूज, थ से थर्मस. द से दवात, घ से धनुष. न से नल. प से पतंग, फ से फल. ब से बकरी, भ से भालू. म से मछली. य से यज्ञ, र से रथ. ल से लट्टू. व से वक. श से शलजम. श से षटकोण. स से सपेरा. ह से हल. च से क्षत्रिय. त्र से त्रिशूल. ज्ञ से ज्ञानी. खत्म कहानी. किड्स नाउ अब हमने आपको पढ़ा दिया. अब आपका टर्न है. अब आप इसे अच्छे से पढ़ेंगे. ठीक है. धन्यवाद. Yes, welcome to next class and that is Hindi written. Kids, check out your Hindi notebook and open the page where I have done the setting of 26 November 2020 and day is Thursday. Kids, today we are going to do one exercise related to A से AHA. हमने अभी तक A से लेकर AHA तक की सारे formation करना सीख लिया है. अब हमें क्या करना है बच्चों, जो हमने आपको छोटे छोटे में थोड़ी थोड़ी पहले exercise कराई थी, आज हम उसी से ही related पूरी exercise करेंगे A से लेकर AHA तक. लेकिन उसमें से री से ऋषि को एक्सक्लूड कर देंगे. मीन्स के री से ऋषि अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि हमने आपको उसका फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं कराया. सो गाइस लेट्स स्टार्ट. हमें आज एक्सरसाइज में बीच का अक्षर लिखना है. बीच का अक्षर मतलब आपको साइड के दो अक्षर लिखे मिलेंगे और बीच का अक्षर आपको खुद से फिल करना है. सो गाइस लेट्स स्टार्ट. बड़े आ से आम. व्हाट इज दिस किड्स? बड़े आ से आम. और ये क्या है? बड़ी ई से ईक. बड़े आ से आम और बड़ी ई से ई के बीच में क्या आता है बच्चों? बड़े आ से आम के बाद क्या आता है? छोटी ई से इमली. और बड़ी ई से ई के पहले क्या आता है? छोटी से इमली. सो किड्स वी हैव टू राइट हियर छोटी ई से इमली. तो हमने ये फिल कर दिया बीच का अक्षर. बड़े आ से आम, छोटी से इमली, बड़ी से ई. नेक्स्ट इज ए से एडी. ए से एडी के बाद क्या आता है बच्चों? ऐसे ऐनक. और ओ से ओगली से पहले क्या आता है? ऐसे ऐनक. तो हमें यहाँ पे क्या लिखना है बच्चों? ऐसे ऐनक. ए से एडी, ऐसे ऐनक. ओ से ओगली. अब री से ऋषि. बच्चों ये आपको मैम ने राइट करना नहीं सिखाया, आपने ये लिखना नहीं सिखाया, बट आपको इसका फॉर्मेशन का रिकॉग्निशन आता है. आप रिकॉग्नाइज कर लेते हैं ये अक्षर. री से ऋषि, उसके बाद क्या आता है बच्चों? ए से एडी. और ऐसे ऐनक से पहले क्या आता है? ए से एडी. सो वी हैव टू राइट हियर ए से
नेक्स्ट इज बड़ी ई से ईक. बड़ी ई से ईक के बाद क्या आता है बच्चों? छोटे ऊ से उल्लू. और बड़े ऊ से ऊन से पहले क्या आता है? छोटे ऊ से उल्लू. तो बीच का अक्षर क्या हुआ? छोटे ऊ से उल्लू. बड़ी से ईक, छोटे ऊ से उल्लू, बड़े ऊ से ऊन. एंड द लास्ट इज औ से औरत. ऊ से उंगली, औ से औरत. तो ये औ से औरत, उसके बाद क्या आता है बच्चों? अंग से अंगूर. और अहा अक्षर खाली से पहले क्या आता है? अंग से अंगूर. सो वी हैव टू राइट अंग से अंगूर. तो इस तरह से बीस अक्षर क्या हुआ? अंग से अंगूर. औ से औरत, अंग से अंगूर, अहा अक्षर खाली. सो किड्स, लाइक दिस यू हैव टू कंप्लीट दिस एक्सरसाइज. नाउ इट्स योर टर्न, प्रैक्टिस इट वेल. थैंक यू. हे किड्स, वेलकम टू नेक्स्ट क्लास एंड दैट इज मैथ्स रिटन. Kids, stick out your maths notebook and open the page where I have done the setting of 26 November 2020 and day is Thursday. Kids, today we are going to do one exercise related to your maths counting 1 to 20. हमने जितनी 1 से लेकर 20 तक की counting पढ़ी है उसी से related आज हम क्या करेंगे? एक exercise करेंगे बच्चों. ये आपका revision work start हो चुका है तो हमें अब revision करना है. Draw balls for the given numbers. हमें क्या करना है? बॉल्स ड्रॉ करनी है जो भी नंबर्स हमें दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग. मींस यहाँ पे 7 है तो वी हैव टू ड्रॉ 7 बॉल्स. एंड हियर इज 5, देन वी हैव टू ड्रॉ 5 बॉल्स, देन वी हैव टू ड्रॉ 8 बॉल्स, देन वी हैव टू ड्रॉ 9 बॉल्स. लेट्स स्टार्ट किड्स. 7, सो लेट्स स्टार्ट. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. तो ये हमने क्या किया बच्चों? 7 बॉल्स ड्रॉ कर दी. आप इस तरह से काउंटिंग करते जाएंगे साथ में तो आप कोई भी बॉल रॉन्ग नहीं ड्रॉ करेंगे. मीन्स के काउंटिंग आपकी रॉन्ग नहीं होगी. द नेक्स्ट इज 5, सो वी हैव टू ड्रॉ 5 बॉल्स. लेट्स स्टार्ट. 1, 2, 3, 4 and 5. Like this. Similarly, we have to draw 8 balls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. And the last one is 9. We have to draw 9 balls. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Kids, like this you have to draw balls for the given numbers. आपको जितने भी numbers यहाँ पे दिए जाएंगे आपको count करके balls उतने ही number तक draw करने हैं. So kids, like this you have to complete your work. Now I done my work. Not so tough. That is well. Thank you. Hey kids, let's start our maths oral class. Yesterday we have learned counting 1 to 20. So today we will learn counting 1 to 30. Kids, let's start. Start the video please. Okay, fold your hand. Very good. So let's start kids. 1. Repeat after me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 11. 1, 2, 12. 1, 3, 13. 1, 4, 14. 1, 5, 15. 1, 6, 16. 1, 7, 17. 1, 8, 18. 1, 9, 19. 2, 0, 20. 2, 1, 21. 2, 2, 22. 2, 3, 23. 2, 4, 24. 2, 5, 25. 2, 6, 26. 2, 7, 27. 2, 8, 28. 2, 9, 29. 3, 0, 30. Kids, repeat it many times so that you can learn it well. You have to learn on counting 1 to 30. Thank you.
Hey kids, welcome back to next class, and that is conversation subject. Kids, as you all know that conversation is an oral subject. So today so in the subject you don't have to write anything in your notebook. You have to just learn it well. So kids, today we are going to learn another two questions, and that is, first is, what is your class teacher's name, and second is, what is your principal's name. Kids, as you all know that I am your class teacher. Okay, मैं आपकी क्लास टीचर हूँ, तो मेरा क्या नाम है? मेरा जो भी नाम है आपको अपने क्वेश्चन के आंसर में मेरा नाम लेकर आपको बोलना है कि आपकी क्लास टीचर कौन है, उनका नाम बताइए. तो आपको अपनी क्लास टीचर का नाम बताना है. सो किड्स, आई एम योर क्लास टीचर. सो टुडे यू हैव टू टेल योर क्लास टीचर नेम एंड योर प्रिंसिपल्स नेम. ओके, सो लेट्स स्टार्ट किड्स, लेट अस लर्न. What is your class teacher name? Kids, if someone asks to you that what is your class teacher name, you have to say that my class teacher name is Miss. Why? Because your teacher is unmarried, so you have to say Miss. Okay? Before her name, you have to say Miss. My class teacher's name is Miss Shraddha Dwivedi. Because my name is Shraddha Dwivedi and I'm your class teacher, so you have to say that my class teacher name is Miss Shraddha Dwivedi. So kids, this is your first question. Learn it well. I'll repeat it again. What is your class teacher's name? You have to say my class teacher's name is Miss Shraddha Dwivedi. Okay? So kids, second question. If someone asks to you that what is your principal's name? आपकी प्रिंसिपल का नाम क्या है? तो बच्चों, आप अपनी प्रिंसिपल का नाम क्या बताएंगे? So kids, आपकी प्रिंसिपल का नाम है Mrs. Roshni Katiyar. Because she is married, so before her name, you have to say Mrs. You have to say Mrs. Okay kids, remember it. You have to say Mrs. Roshni Katiyar. So kids, let us learn second question. What is your principal's name? आपकी प्रिंसिपल का क्या नाम है? तो आप क्या बोलेंगे बच्चों? You have to say that my principal's name is Mrs. Roshni Katiyar. Kids, learn it well. Repeat it again. What is your principal's name? My principal's name is Mrs. Roshni Katiyar. Kids, let's repeat one more time. If someone asks to you that what is your class teacher's name, then you have to say that my class teacher's name is Miss Shraddha Dwivedi. And the second question is, what is your principal's name? Then you have to say that my principal's name is Mrs. Roshni Katiyar. बच्चों, आपसे कोई पूछेगा कि आपकी क्लास टीचर का नाम क्या है, तो आपको बताना है कि आपकी क्लास टीचर का नाम मिस श्रद्धा द्विवेदी है. एंड इफ समवन आस्क्स टू यू, जब आपसे कोई पूछेगा कि आपकी प्रिंसिपल का नाम क्या है, तो आपको क्या बताना है बच्चों? कि मेरी प्रिंसिपल का नाम है मिसेज रोशनी कटियार. सो किड्स, नाउ क्लास इज ओवर. लर्न इट वेल. Thank you.